दाऊद, तुम मेरी बात सुनो, दाऊद मैं तुमसे बात कर रहा हूं, तुमने यहोवा की आज्ञा को तुच्छ जाना। तुमको मालूम है सही क्या है, तुमको मालूम है गलत क्या है, पर यह जानने के बाद भी सही क्या और गलत क्या, तुमने वो किया जो तुम्हें सही लगा। बहुत से दाऊद जो मुझे देख रहे हैं, तुम्हें मालूम है ये सही है और ये गलत है। इनफैक्ट जब तुम गलत करने जा रहे थे, तुम्हारा अंदर से दिल कह रहा था ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, दिस इज नॉट अ राइट थिंग, ये अच्छा एग्जाम्पल नहीं बनेगा, ये अच्छी बात नहीं होगी, जो तुम करने जा रहे हो ये गलत है, ये खुदा के कलाम के हिसाब से गलत है। पर तब भी तुमने क्यों किया? मालूम क्यों किया? क्योंकि तुम्हारा कैरेक्टर ढीला था। तुमने अपने कैरेक्टर पे काम नहीं किया। तुमने शुरू से ये आदत रखी, मुझे जो चाहिए वो चाहिए है, चाहे किसी का नुकसान हो जाए। इफ आई वॉन्ट इट। खुदा के लोगों, आई वॉन्ट टू मेक अ पॉइंट राइट नाउ हियर। जब आप अपनी छोटी छोटी चीजों में अपने आप को कंट्रोल नहीं करते, जब आपको छोटी छोटी चीजों की इच्छा होती है जो गलत है और आप उसमें कंट्रोल नहीं करते, तो वही इच्छाएं आपके कैरेक्टर को बनाने लगती हैं और थोड़ी दिन बाद वो खराब खराब छोटे छोटे डिसीजंस आपका एक बड़ा फॉर्म धारण कर लेती हैं, बड़ा कैरेक्टर धारण कर लेती हैं। उसके बाद आप हमेशा गलत डिसीजंस लेते हैं। आप अपनी छोटी छोटी इच्छाओं को मारना सीखिए जो गलत हैं। बेटा, तुम्हें आज गलत म्यूजिक सुनने का मन कर रहा है, तुम्हें मालूम है ये गलत है, पर तब भी तुम सुन रहे हो। तुम पता क्या कर रहे हो? तुम अपने आप को ट्रेन कर रहे हो। किस चीज के लिए ट्रेन कर रहे हो? ये गलत है पर मुझे अच्छा लग रहा है, मैं तब भी करूंगा। थोड़े दिन बाद तुम पवित्र आत्मा की आवाज सुनना भूल जाओगे, तुम्हें कान में आवाज नहीं आएगी। वाई? बिकॉज यू ओनली आर मूव्ड बाय व्हाट यू फील इज राइट, rather than by moving what you know is right. क्या आप अपनी फीलिंग्स या अपनी भावनाओं के बेसिस पे डिसीजंस लेते हैं कि मैं ये करूंगा या ये नहीं करूंगा, या आप परमेश्वर के कलाम पे निर्धारित होकर अपने डिसीजंस को लेते हैं? मन की भावना तो ये कह रही है कि गुनाह कर लो, क्या है, एक ही बार की तो बात है, पर खुदा का कलाम कह रहा है गलत है। व्हाट आर यू चूजिंग? धीरे धीरे करके आप उन आदतों में पड़ जाएंगे, आप उन आदतों में फंस जाएंगे, चीजें खराब हो जाएंगी। जब आप यहोवा की छोटी छोटी आज्ञाओं को तुच्छ जानने लगते हैं, दैट्स द टाइम ऑफ डाउनफॉल। दाऊद ने यहोवा की दृष्टि में बुरा किया। हर इंसान की अपनी दृष्टि सही होती है। एवरी यंग मैन लिसनिंग टू मी राइट नाउ, एवरी यंग वुमन लिसनिंग टू मी राइट नाउ, आई एम टॉकिंग टू यू। आपका अपना डिसीजन अपनी आंख में बिल्कुल सही है, खुदा की दृष्टि में क्या सही है? मैं उस लड़के के साथ घूमने जा रही हूं, मुझे वही लड़का पसंद है, मम्मी शादी करा दो नहीं भाग जाऊंगी। अरे ठीक है, बाद में मैं उसको बदल लूंगी, बैप्टिज्म दिलवा दूंगी। ठीक है मम्मी, मुझे वही लड़की पसंद है, मुझे उसी से शादी करनी है। पास्टर ठीक है, हम समझते हैं कि वर्शिप टीम में हमें लड़का लड़की नहीं करना है बहुत ज्यादा, लैला मजनू नहीं बनना हमें वर्शिप टीम में, हमें मालूम है, पर हम कभी कभी तो घूमने जाएंगे। मालूम है कि ये क्या असर पैदा करेगा, पर हम जाएंगे। हमें मालूम है कि झूठ बोलना गंदी बात होती है, हमें मालूम है कि बड़ों से बदतमीजी करना गंदी बात होती है, पर थोड़ी तो हम कर सकते हैं, थोड़ी तो हम कर सकते हैं। यहोवा की दृष्टि में जो बुरा है वो बुरा है। इससे मतलब नहीं होता कि आपकी दृष्टि क्या कह रही है। मेरी दृष्टि तो बहुत सी चीजें करना मांगती है, आपकी दृष्टि तो बहुत सी चीजें करना मांगती है। क्या खुदा की दृष्टि में जो आप कर रहे हैं वो सही है? आई एम आस्किंग यू अ सिंपल थिंग, व्हाट यू आर डूइंग in the sight of the Lord, is that right? I understand, by all means you are right in your own sight. Ask God, क्या ये तुम्हारी दृष्टि में खुदा सही है? जो डिसीजंस तुम ले रहे हो, क्या वो सही है? दाऊद ने हित्ती उरिया को तलवार से मार डाला। दाऊद ने